हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, ये कैरियर का ऐसी है, इसका इंडोर में पावर नहीं आ रहा था, तो हम लोगों ने खोल के इसे चेक किया तो पता चला इसका पीसी बोर्ड में जो फ्यूज़ है वो फ्यूज़ उड़ा हुआ है, मतलब उड़ गया है, और उसका एक आईसी उड़ गया था। तो इसमें एक साइड सप्लाई आ रहा है, दूसरा साइड में सप्लाई नहीं आ रहा था। इसका ओरिजिनल पीसी बोर्ड नहीं है, ये मॉडिफाइड पीसी बोर्ड है, इसको हमने रिप्लेस किया था।